नमस्कार, मैं नूतन पटवाल, सबकी खबर एसके न्यूज से। दिल्ली एनसीआर में झमाझम बारिश का सिलसिला लगातार जारी है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है और लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है। पिछले कई दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश ने एक बार फिर राजधानी की सड़कों पर पानी जमा कर दिया है। लेकिन इस बारिश ने गर्मी से बेहाल दिल्ली वासियों को काफ़ी राहत भी दी है। तापमान में जबरदस्त गिरावट दर्ज की गई है, जिससे मौसम हुआ सुहाना और ठंडी हवाओं ने शहर को कर दिया तरोताजा। मौसम विभाग के मुताबिक 26 जुलाई तक ऐसे ही बरसात के दौर जारी रहने की संभावना है। तो अगर आप बाहर निकल रहे हैं तो छाता साथ ले जाना न भूलें। मैं नूतन पटवाल, रिपोर्टिंग सबकी खबर एसके न्यूज से।